मॉनसून में रोहतास जाना तो बिल्कुल मत भूलना। डे 11 ऑफ एक्सप्लोरिंग बिहार सीरीज में आज जानेंगे रोहतास डिस्ट्रिक्ट के बारे में, जहां पे मॉनसून के टाइम पे 200 से भी ज्यादा वाटरफॉल एक्टिव हो जाते हैं। हर एक वाटरफॉल तक पहुंचने की सुविधा तो नहीं है, पर जितने पे पहुंचा जा सकता है उन सभी के रास्ते काफी एडवेंचरस हैं, जिसमें सबसे पहले आता है धुआं कुंड, फिर सीता कुंड, तूतला भवानी वाटरफॉल, गीता घाट वाटरफॉल और कशिश वाटरफॉल। रोहतास के आधे से ज्यादा रास्ते माउंटेन रेंज से गुजरते हैं। फिर आता है तेलहर कुंड और करमचट डैम, जिसके नजारे देखते ही बनते हैं। मां मुंडेश्वरी और गुप्ता धाम के रास्ते भी काफी एडवेंचरस हैं। तो करो बैकपैक और आ जाओ 2 दिनों के लिए रोहतास। और मैंने कोई इंपॉर्टेंट वाटरफॉल मिस किया है तो कमेंट करके बताओ। और अगले पार्ट में जानेंगे रोहतास के और भी खूबसूरत जगहों के बारे में, तो फॉलो करो। कल मिलते हैं फिर।